Hello everyone, welcome back to my channel. So this is going to be second part of CAT 2019 percentages profit and loss, and I'm expecting that you cover the first lesson of the CAT 2019 percentage profit and loss. So we start karte hain apna discussion, that is fifth number question. So in this video we will discuss remaining four question till eight. सो फिफ्थ क्वेश्चन ये है अपना, रीड करते हैं. बट गाइज वन सेकेंड पॉज द वीडियो एंड सॉल्व बाय योरसेल्फ एंड देन चेक माय सॉल्यूशन. अदरवाइज आपको प्रोसेस और जो सेल्फ डेवलपमेंट होती है ना वो नहीं हो पाएगा. ट्रस्ट मी गाइज, अगर आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करोगे देन इट वॉन्ट हेल्प. एक्चुअली द सेल्फ डेवलपमेंट नहीं होगा आपका. सो इट इज बेटर टू firstly do yourself then check the solution. So read the question. In 2010 a library contained a total of 11500 books, means 11500 books in two categories, fiction and non-fiction. Okay, in 2015 the library contained 15 and 10 cool library contained a total of 12760 books in these two category, in these two category means fiction and non-fiction. Cool. During this period there was a 10% increases in the fiction category, okay, while there was 12% increase in the non-fiction category. So how many fiction book were in library in 2015? Okay, so we have to find the fiction book in the library in 2015, but we don't know the how much fiction book or how much non-fiction book were in 2010. So for that, let's assume like 2010 the total books were 1150 and some part fiction book and some part non-fiction book. For the sake, let's assume the total number of fiction book is 100x and total number of non-fiction book is 100y. So total number of fiction book is 100x, total number of non-fiction book is 100y in 2010. So we can write these things also. 100x plus 100y equal to 1150. I think this is a very basic clear to you. अगर 100x fiction है, 100y non-fiction है, so दोनों add हो के ही तो 11500 हो रहा है, तो ये तो हम लिख ही सकते हैं. So यहाँ पे हम एक equation generate कर सकते हैं, x by y equal to 115. This is our first equation. अब क्या बोल रहा है question? Like in 2015, the library contained 12760 books. So अभी 2015 का केस लेते हैं, तो टोटल बुक 12760 बुक था. इसमें बोल रहा है कि जो फिक्शन बुक है और जो नॉन फिक्शन बुक है, लाइक देयर वाज इंक्रीमेंट ऑफ 10% इन फिक्शनल कैटेगरी. सो इनिशियली इन 2010 वी हैव 100x ऑफ अ फिक्शनल बुक. So 10% का इंक्रीमेंट, इट मीन्स दैट 110. In 2015 the amount of fictional book quantity is 1110 and there was 12% increase in non-fiction category. So in 2010 we have 100y non-fictional, so 12% increase is how much? 112y. So we will get another equation from here. So just 110x plus 112y equal to 12760. यहाँ पे हम x का वैल्यू ले फाइंड आउट कर लेते हैं, माइनस y. अब इसको हम यहाँ पुट कर लेते हैं, सो 110 115 माइनस y प्लस 112y इक्वल टू 12760. सो यहाँ पे 11, अच्छा 11 का मल्टीपल करना है 115 से, वेरी इजी. सो दिस इज 5
5 plus 1, 6, 1, 1, 2, 1. I'm hoping that you cover the basic math concept, multiple of 11 and जो भी कुछ multiple के rule होते हैं वो. So ये मैंने multiple of 11 का rule apply करके ये मैं कर लिया without doing any hard work. So 1 2 7 6 0. अब इसको इधर इसमें से subtract कर लेते हैं तो कितना आएगा 0 1 1 0 1 1 and 1 1 2 minus 1 1 0 so equal to 2y. So y will be 55. Y का value 55 आएगा. So we will get x value of x. So 115 minus 55. So 60. 60. Now we have the value of x and y. And now we have to find the fictional book wherein 2015. So 2015 was fictional book tha 110x. So we have the value of x. So this multiply by 60. So 11 6 just 66 and double 0. So 6600 book already option B. So I hope this is clear to you. Very basic question, not a very difficult question, very easy. And you should solve this. So, but the next question, that is question number 6. So, in an examination, the score of A was 10% less than that of B. Okay. The score of B was 25% more than that of C. Okay. The score of C was 20% less than that of B. Okay. If A scored 72, then the score of D was kitna? Itta mein hai. So, dekho guys, iska do approach ho sakta hai. एक तो हम लोग बैक एंड अप्रोच ले सकते हैं. बैक एंड अप्रोच मतलब कि हम कुछ डी का वैल्यू ले लें, एज्यूम कर लेके कि सारे चीजें परसेंटेज में ही है. देखो यहाँ परसेंटेज, यहाँ परसेंटेज, यहाँ परसेंटेज, परसेंटेज में ही है. और यहाँ पे एक मुझे वैल्यू दिया है कि ए स्कोर इतना. सो डी का हम कोई वैल्यू एज्यूम कर लेते हैं लाइक वेरिएबल वैल्यू में लाइक 100x 200x समथिंग लाइक दैट. और दूसरा एक अप्रोच होता है कि जैसा क्वेश्चन दिया है उस वे में हम फाइंड आउट करते जाएं, फिर हम ए का वैल्यू पुट करें, फिर वहां से कुछ बी का वैल्यू निकलेगा, फिर बी के बाद वहां से फिर हम सी का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, देन डी का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे. सो हम दोनों मेथड को डिस्कस करेंगे. सो मेथड वन ले लेते हैं कि लेट बैक एंड अप्रोच डी इक्वल टू 100x. देखो क्या है कि हमने d इक्वल टू 100x एज्यूम कर लिया. सो अब क्या बोल रहा है कि द स्कोर ऑफ c वाज 20% लेस देन दैट ऑफ d. अब d 100x है, सो स्कोर 20% लेस है, इट मींस दैट 80x स्कोर ऑफ c 80x. यहां तक हमने कर लिया ये स्टेटमेंट का यूज. अब यहां से आते हैं, यहां से यहां तक द स्कोर ऑफ b वाज 25% मोर देन दैट ऑफ c. अब B का स्कोर है जो 25% मोर है. सो 25% मींस 1/4 ऑफ C, दैट इज 20 आ जाएगा. सो 20 मतलब 25% मोर, ऐसा भी लिख सकते हैं ना, 5/4 इनटू C का वैल्यू 80x. सो दिस गोइंग टू बी 20, सो ये हो जाएगा 100x. सो बट इतना हमको करने की नीड नहीं थी, डायरेक्ट यहाँ पे समझ में आना चाहिए था कि 80 का 25% होगा 20. So 20 plus 80, that is 100. So ये चीजें हमको डायरेक्ट समझ में आनी चाहिए थी. अगर नहीं आया तो कोई इशू नहीं है, प्रैक्टिस करो, सब चीज विद द टाइम आ जाएगा. सो अब यहाँ ये वाला स्टेटमेंट मैंने यूज कर लिया, दैट इज ये वाला स्टेटमेंट. अब आते हैं यहाँ से ये वाला स्टेटमेंट में, द स्कोर ऑफ ए वॉज 10% लेस देन दैट ऑफ बी. सो अब बी का वैल्यू 100 है और ये 10% लेस है, दैट इज 90x. अब अकॉर्डिंग टू आवर अजम्पशन वैल्यू वैल्यू स्कोर ऑफ ए इज 90x, बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दैट इज 72. सो इट मींस दैट 90x इक्वल टू 72. सो वैल्यू ऑफ x 72/90. सो 9 8 = 72. सो 8/10. And we have to find the value of score of D. So we assume the score of D 100x and we got the x equal to 8/10. Just put here 100 into
8 by 10. So 1010 cancel out. So that is 80. So 80 इसका आंसर हो गया जाएगा 80. अब मेथड 2 देख लेते हैं. जैसे क्या बोल रहा है कि a score of a 10% less than that of b. अब 10% less means that 10% मतलब 1/10 और less है, तो ये 9/10 से multiply हो जाएगा. तो 9/10 into b, a score of b 25% more, so 25% में 1/4 अब more है, तो ये add हो जाएगा. so that is 5/4 into c. अब score of c was 20% less, score of c 20% means 1/5 less है, तो so subtract, so 4/5 into किससे है, d से. so d. अब यहाँ पे वो स्कोर ऑफ ए दे दिया है. सो स्कोर ऑफ ए मुझे पता है, क्वेश्चन में दे दिया है. सो अब ए का यहाँ वैल्यू डाल देंगे. सो दैट इज 72 इक्वल टू 9/10 इंटू बी. सो 9/8, सो बी का वैल्यू वी गॉट 80. अब सेम वैसा बी का वैल्यू हम यहाँ पुट आउट करेंगे, सी का वैल्यू फाउंड आउट हो जाएगा. देन सी का वैल्यू निकलने के बाद सी का वैल्यू यहाँ रखेंगे, सो वी विल गेट डी का वैल्यू. सो दिस इज द सेकेंड अप्रोच. आपको जो इजी लग रहा है यू कैन टेक. सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, डेट इज क्वेश्चन नंबर 7. सो रीड विथ मी गाइस एंड प्लीज पॉज द वीडियो एंड सॉल्व बाय योरसेल्फ एंड देन आफ्टर ही सॉल्यूशन देखो. बिना खुद से सॉल्व किए सॉल्यूशन देख रहे हो तो भाई पाप कर रहे हो खुद से, फिर स्कोर नहीं आना, ये ध्यान में रख लेना. सो मुकेश रीड करते हैं गाइज. सो मुकेश परचेज 10 बाइसिकल इन 2017 ऑल एट द सेम प्राइस. ही सोल्ड 6 ऑफ दीज एट अ प्रॉफिट ऑफ 25% and the remaining 4 at a loss of 25%. okay, 6 को 25% profit, 4 को 25% loss. cool. if he made a total profit of 2000, then his purchase price of a bicycle in rupees was. so we have to find the cost price of a bicycle. so अब cost price निकालना है, so हमको तो assume ही करना पड़ेगा value. okay. So, इसको भी हम दो मेथड से सॉल्व कर सकते हैं. पहला बेसिक अप्रोच बताता हूं. सो मेथड 1, सो लेट्स एज्यूम कि सीपी जो है बाइसिकल का वो 100x है. सीपी है बाइसिकल का 100x. क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि उसके पास 10 बाइसिकल है. सो अगर टोटल हम सीपी निकाल ले, सो 10 × 100, सो दैट इज 1000x. सो इतना हो गया टोटल सीपी. अब क्या बोल रहा है कि 6 वो बेच रहा है 25% प्रॉफिट पे और 4 को 25% लॉस पे, और टोटल प्रॉफिट इतना है. मतलब हम टोटल प्रॉफिट पे ही और गेम करना है. यहाँ भी मुझे प्रॉफिट लेना पड़ेगा और यहाँ भी प्रॉफिट लेना पड़ेगा, क्योंकि जो इक्वेशन इक्वेट होगा वो टोटल प्रॉफिट में नहीं होगा. 200 दिया है ना, यही मेरा टोटल प्रॉफिट ऑफ 2000. सो अब देखो 6 बाइक पे 25% का प्रॉफिट हो रहा है, मतलब एक बाइसिकल पे भी 25% का प्रॉफिट होगा. सो अगर एक पे 25% का प्रॉफिट है, इट मीन्स 25x का उसका प्रॉफिट है. तो 6 का प्रॉफिट कितना होगा, 6 × 25x. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. अब बोल रहा है कि 6 ऑफ दीज एट अ प्रॉफिट ऑफ 10 25%, मतलब सबको 25% प्रॉफिट पे बेचा. सो एक का प्रॉफिट 25 होगा, सो 6 का प्रॉफिट मल्टीप्लाई 25 6 150x. सो दिस इज द प्रॉफिट एंड रिमेनिंग 4 एट अ लॉस ऑफ 25. अब रिमेनिंग 4, अब 4 को वो 25% लॉस पे बेच रहा है, इट मीन्स दैट 2500. सो 100x का लॉस पे है. लेकिन अब क्या बोल रहा है कि ही मेड अ टोटल प्रॉफिट ऑफ 2000.
सो जितना प्रॉफिट हुआ और लॉस हुआ इन दोनों को ऐड करने के बाद फिर भी वो 2000 का प्रॉफिट कर रहा है। सो दिस इज अ वेरी बेसिक, माइनस एक्स इक्वल टू 2000, सो 50 एक्स इक्वल टू 2000, सो एक्स इक्वल टू 40। अब एक्स का वैल्यू 40 आ गया, सो हमको परचेज प्राइस बाय स्किप का बताना है जो हमने एजम्पशन लिया था। सो 4000 हंड्रेड एक्स इंटू 40 डेट इज 4000, डेट इज ऑप्शन सी। अब देखो मेथड टू हम समझते हैं, इसका क्वेश्चन से ही समझने का ट्राई करते हैं ये कैसे। जैसे देखो यहाँ पे ये बोल रहा है ना कि 6 का 25% प्रॉफिट है और 4 का 25% लॉस है, मतलब परसेंटेजेस दोनों का सेम है। सो एक हम एग्जांपल लेते हैं गाइस, जैसे मान लो कि यू हैव 6 रुपीज और 4 रुपये आपने किसी को दे दिए, सो आपको बचा 2 रुपये ना, करेक्ट ना। तो सेम यहाँ पे क्योंकि परसेंटेजेस सेम है ना, अगर परसेंटेजेस डिफरेंट लगता सो हम ये अजम्पशन नहीं ले पाते, यहाँ 6 रुपये था 4 रुपये दे दिया था 2 रुपये बचा, लेकिन यहाँ पर परसेंटेजेस सेम है, सो दैट्स व्हाई वी टेक ये वाला अजम्पशन। सो देखो अब इसका मतलब क्या है कि मान लो कि जो ये 6 का है 25% प्रॉफिट पे बेच रहा है और रिमेनिंग 4 का 25% लॉस पे बेच रहा है। जैसे मान लो कि 25 पे एक को बेचा, 25 प्रॉफिट पे एक को बेचा, 25 पे तीसरे को, 25 चौथा, 25 पांचवा, 25 सिक्स, और रिमेनिंग 4 को 25% लॉस पे बेचा। अब देखो ये प्रॉफिट ये लॉस कैंसिल आउट हो जाएगा, जो 4 प्रॉफिट यहाँ से होगा और 4 लॉस, ये दोनों अपने आप में कैंसिल आउट हो जाएंगे, बचा मेरा 2 प्रॉफिट, बचा मेरा सिर्फ 2 प्रॉफिट ना। सो इसको हम डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हैं कि मान लो कि सीपी 100x ले लिया और 2 साइकिल का प्रॉफिट एट 25% वो 50% हो जाएगा और ये प्रॉफिट 2000 के इक्वल है, सो 2000, सो एक्स विल बी इक्वल टू 40। सो बस मुझे यहाँ पे समझना था, डायरेक्ट मेरा इतने में ही कैलकुलेशन हो जाता, नो नीड टू डू ऑल दिस थिंग्स। तो बस ये चीज़ें समझनी थी, अल्टीमेटली डायरेक्ट एक्स का वैल्यू 40, सो यहाँ पुट कर लेंगे तो वी गॉट ऑप्शन सी। सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू। बढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पे, 8th नंबर क्वेश्चन, एंड दिस इज ऑल्सो अ इजी क्वेश्चन, नॉट अ वेरी डिफिकल्ट। बस कुछ पी एक्स माइनस वाई पी दे दिया है और इसके लिए मैंने लास्ट के वीडियो आई थिंक 2018 और 17 में आई टोल्ड यू दैट इवन एवर समथिंग लाइक पी एक्स ऐसा कुछ वैल्यू दिए देता है क्वेश्चन, सो वी विल ऑलवेज एज्यूम लाइक वैल्यू ऑफ पी और समथिंग इक्वल टू 100 ए 100 ए एक्स समथिंग लाइक दैट, क्योंकि उसमें सॉल्यूशन इजी हो जाएगा, क्योंकि परसेंटेजेस में जब 100 होता है सो वहां पे फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं आता है, दैट्स व्हाई वी टेक 100 का कुछ वेरिएबल, 100 वेरिएबल जो 100 का मल्टीपल में लेते हैं। सो सॉल्व करते हैं इसका क्वेश्चन को, सबसे पहले तो रीड करते हैं क्वेश्चन को, एंड अगर आपने सॉल्व नहीं किया है देन भाई प्लीज पॉज कर ले वीडियो, सॉल्व कर ले यार, अदरवाइज ना अप्रोच डेवलप नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब सॉल्यूशन देख लोगे ना तो तुमको लगेगा कि हाँ यार ये तो बहुत बेसिक है, लेकिन जब तक खुद से ना करो ना तब तक चीजें समझ में नहीं आती। सो भाई रिक्वेस्ट है कर ले सॉल्व अपने से, अदरवाइज मुश्किल होना फिर। सो रीड करते हैं, अ शॉपकीपर सेल्स 2 टेबल इच प्रोक्योर्ड एट कॉस्ट प्राइस ऑफ पी, मतलब दोनों का कॉस्ट प्राइस सेम है, वेरी गुड, टू अमन एंड आसिम एट अ प्रॉफिट ऑफ 20% एंड अ लॉस ऑफ 20%। ओके सेल कर रहा है 20, ओके गुड रिस्पेक्टिवली, ठीक है। अमल सेल हिज टेबल टू बीमल एट अ प्रॉफिट ऑफ 30%, ओके, व्हाइल आसिम सेल हिज टेबल टू वरुण एट अ लॉस ऑफ 30%। इफ द अमाउंट पेड बाय वरुण, सॉरी बीमल एंड वरुण आर एक्स एंड वाई रिस्पेक्टिवली, देन एक्स माइनस वाई डिवाइडेड बाई पी इक्वल टू। ओके सो यहाँ पे बीमल ने कितना पे किया, वरुण ने कितना पे किया, वो हमको फाइंड आउट करना है, और यहाँ पे कॉस्ट प्राइस ये फाइंड आउट करना है, तभी जाके क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकलेगा।
तो जैसा मैंने बताया कि पी का वैल्यू कुछ अज्यूम कर लेते हैं, सो सपोज कि पी 100 ए ले लेते हैं क्योंकि एक्स यहाँ पे ऑलरेडी है, सो 100 ए ले लेते हैं। अब क्या बोल रहा है कि जो टेबल है वो अमल और आसिम को सोल्ड आउट कर रहा है 20% प्रॉफिट एंड 20% लॉस पे। सो लेट्स सपोज कि ये नॉट सपोज मतलब ये तो है ही ना, अमल को वो 20% प्रॉफिट पे बेच रहा है, इट मीन्स 100 का 20% प्रॉफिट उसका सेलिंग प्राइस कितना होगा 120 ए, और लॉस ऑफ 20% आसिम को बेच रहा है, सो इट मीन्स सेलिंग प्राइस वुड बी 80 ए। अब अमल सेल हिज टेबल टू बीमल एट अ प्रॉफिट ऑफ 30%। अब अमल जो क्या कर रहा है वो बीमल को बेच रहा है एट अ प्रॉफिट ऑफ 30%। अब 30% 120 का 30% कितना होगा, तो 12 10% और 30% 12 इंटू 3 36, सो 36 तो इसको ऐड कर लेते हैं, सो 3D 35 156 ए। सो 156 ए जो है वो बीमल को बेच रहा है। अब क्या है कि आसिम सेल्स हिज टेबल टू वरुण एट अ लॉस ऑफ 30%। तो सेम ये आसिम किसको बेच रहा है, वरुण को, वरुण नेम भी सब में अल्फाबेट सेम दिए हैं कंफ्यूज करने के लिए। सो 80 ए का लॉस 30%, 10% इज 8, 30% इज 24, सो 24 हम लोग सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, सो 6 56, तो ये आ गया 56 ए। अब क्या बोल रहा है कि अमाउंट पेड बाय बीमल एंड वरुण आर एक्स एंड वाई, सो बीमल दिस इज इक्वल टू एक्स और दिस इज इक्वल टू वाई एंड वी हैव टू फाइंड एक्स माइनस वाई डिवाइडेड बाय पी। सो एक्स हो सकता है 156 ए माइनस 56 ए डिवाइडेड बाय पी 100 ए, सो 100 ए इक्वल टू 100 ए, सो कैंसिल आउट, सो 1 दैट इज ऑप्शन ए। सो 1 इसका आंसर आया। एंड अभी सॉल्व करने से मुझे लगा कि ये ए हम नहीं भी लेते तो कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि सारी चीज़ें परसेंटेजेस वगैरह में ही था, मतलब कोई वैल्यू नहीं था, सो ये मैंने ध्यान नहीं दिया फर्स्ट टाइम रीड करते टाइम, लेकिन हम ऐसे भी कर सकते क्योंकि सारा वैल्यू परसेंटेज में ही है। सो हम पी का कोई इंटीजर वैल्यू ले सकते थे, मतलब जैसे 100 200, सो परसेंटेज में 100 इज अ वेरी गुड नंबर, तो यहाँ पे डायरेक्ट हम पी का 100 वैल्यू भी ले सकते थे एंड देन सॉल्यूशन को प्रोसीड कर सकते थे। सो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा एंड ऑल जो सभी क्वेश्चन है आपको क्लियर हुए होंगे। सो एक रिक्वेस्ट और भी सजेशन है कि आप इन सभी क्वेश्चन को खुद से एक बार खुद से प्रैक्टिस करना, अभी किया है ओके, कुछ टाइम के बाद एक दो वीक के बाद फिर से खुद से प्रैक्टिस करना और देखना कि हाँ सारे क्वेश्चन मैं खुद से सॉल्व कर पा रहा हूँ या नहीं, अगर नहीं तो कहाँ पे लैग कर रहा हूँ, वो चीज़ें खुद से एनालिसिस करना, देन आपको जो अप्रोच है वो डेवलप होगा। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो वन रिक्वेस्ट टू यू गाइज, अगर इफ यू आर लाइक माई वीडियो देन प्लीज डू सब्सक्राइब माई चैनल।